वेल फ्रेंड्स, तो आज मैं रिव्यू करूँगा वेंड्रिल कफ सिरप का, जो कि काफ़ी इसका नाम चलता है। आप कहीं पे भी देखोगे तो वेंड्रिल का काफ़ी नाम चलता है कि बहुत बढ़िया है। लेकिन आज मैं आपको बताऊँगा कि इसका यूज़ आपको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ठीक है। चूँकि इतना ये चीप भी नहीं है कि आप सोचो कि मैं एक बार इसको ट्राई कर लेता हूँ देन मैं कोई दूसरा ट्राई करूँगा। तो देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें की, इसकी कंपोजिशन क्या है। तो इसमें मेन हम देख रहे हैं, मैं जूम करके बताता हूँ। डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड है, सोडियम साइट्रेट है, एथेनॉल है। साल्स तो ठीक हैं, बट मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मेरा कोई भी पर्पस नहीं है इसके पीछे रिव्यू करने का। बट जब मैंने इसको यूज़ किया तो उसके बाद मुझे लगा कि इसका रिव्यू करना ही चाहिए, क्योंकि जितना इसका नाम है आप कहीं पे भी देखोगे तो आप चाहे इसकी एडवर्टाइजिंग की बात करें तो मतलब काफ़ी नाम चलता है कि तुरंत राहत मिल जाएगी, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। आई हैव बीन यूजिंग दिस फॉर द लास्ट 5 to 6 days एंड दिस इज़ द सेकेंड बॉटल। तो मैं आपको ये बता दूं कि जब मैंने इसको पहली बॉटल को ख़त्म किया तो मैंने डॉक्टर को बताया कि इट्स नो मोर इफ़ेक्टिव। तो उन्होंने कहा कि मे बी आपका प्रॉब्लम सीवियर है, तो आपको सेकंड बॉटल भी यूज़ करनी चाहिए। मैंने कहा ठीक है, क्योंकि सीवियर की कोई प्रॉब्लम हो नहीं सकती, क्योंकि मेरे को एक कॉमन कोल्ड हुआ था, ठीक है। कॉमन कोल्ड था, वो 2 दिन में मेरा ठीक हो गया था। आप सोचोगे कि 2 दिन में ठीक नहीं होता, मैं ठीक नहीं कह रहा, मतलब मुझे आराम मिल गया था। उसके बाद मुझे कोई प्रॉब्लम महसूस नहीं होती थी। देन मेरा कफ़ थोड़ा रह गया था, उसमें पहले ड्राई कफ़ था, देन मुझे मतलब बलगम की प्रॉब्लम होने लगी। बाकी मुझे कुछ नहीं था, कोई फीवर नहीं था, कोई कुछ नहीं था। तो लेकिन वो परसिस्टेंट था, मतलब कफ़ मेरा नहीं जा रहा था। तो मैंने सोचा चलो वेंड्रिल ले लेते हैं, लेकिन मैंने इसको 5-6 दिन यूज़ किया। आप सोचोगे कि मैं आपको झूठ बोल रहा हूँ, लेकिन मुझे बिल्कुल भी इफ़ेक्टिव नहीं लगी। मैं इवन के अगर आप साल्टी वाटर यूज़ करोगे ना तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इसको मैं डायरेक्टली आपको बोल रहा हूँ, वेंड्रिल कफ सिरप को कभी भी यूज़ मत करो। ये बिल्कुल भी इफ़ेक्टिव नहीं है, बिल्कुल इससे कोई आराम नहीं मिलता है। कभी भी इसकी एडवर्टीज़मेंट पे मत जाओ। मैंने इसको पर्सनली यूज़ किया और मुझे इसका रिव्यू करने का कोई पैसा नहीं मिल रहा है, जब मैं कोई और रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। बट मैंने ये यूज़ किया, आप मेरी वॉइस से पहचान रहे होंगे कि मुझे कफ़ की प्रॉब्लम है। तो मैं पर्सनली इसलिए रिव्यू कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इसका बिल्कुल भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मतलब ये नहीं है कि मैंने 1 दिन खाई है, 2 दिन खाई तो मैं इसका रिव्यू करना शुरू कर दूँ। मैंने इसको 5 से 6 दिन खाया है, तो थोड़ा आराम जो हुआ तो वो 6 दिन में हमारी बॉडी में नेचुरली आराम हमें मिल जाता है। ऐसा नहीं होता कि हम मेडिसिन ही खाएंगे तभी हम ठीक होंगे। तो कफ कोई वैसी डिजीज़ नहीं है कि अपने आप ठीक नहीं होती है, हो जाती है, लेकिन टाइम लेती है। हो सकता है 10 दिन ले, 15 दिन ले। तो मुझे ऐसा कभी महसूस नहीं हुआ कि मुझे इसका कोई आराम मिला है। तो इसको कभी भी यूज़ मत कीजिए, महंगी भी है ये। तो साधारण लोग जो हैं वो इतना अफोर्ड भी नहीं कर पाते, मतलब 120 रुपये की वो मेडिसिन नहीं लेगा बेचारा। वो सोचे 120 रुपये की है, मैं तो ऐसे ही ठीक हो जाऊंगा। तो आप कभी भी यूज़ करते हो तो प्लीज़ इसको अवॉइड कीजिएगा, इसका कोई भी असर नहीं होता है। मैं इसकी सेकंड बॉटल जो है, जो अब तो मैंने बंद कर दिया इसको, तो अब तो मैंने सोचा कि नेचुरली जो हो जाएगा ठीक अपने आप, जो भी 10 दिन लगेंगे, 15 दिन लगेंगे। बट बात पैसे की नहीं है, बात ये है कि मैं इसको यूज़ भी कर रहा हूँ और इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, ठीक है। तो जो साल्ट इसमें दिखाए गए हैं वो तो अच्छे हैं, लेकिन मुझे कभी लगा ही नहीं कि मैं कभी कोई डाइफेनहाइड्रामाइन का कोई यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि वो अच्छा साल्ट है, वो अच्छा वर्क करता है। आई डोंट नो कि उसका सिर्फ इन्होंने नाम ही लिखा है कि बीच में सिर्फ पानी मिलाया है या नमक मिलाया है, इसमें क्या मिलाया है। बट ये बिल्कुल बकवास है, इसको कभी भी यूज़ मत कीजिए। सो थैंक यू।